तो बाप की कुर्बानियों पे मैंने 4 लाइनें लिखी हुई, मुझे आशा है आप लोगों को पसंद आएंगी। नन्ही सी आंखें और मुड़ी हुई उंगलियां थी, नन्ही सी आंखें और मुड़ी हुई उंगलियां थी, ये बात तब की है जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। ये देखो ना, जैसे ये लाड लड़ा रहे हैं हमारे। नन्हे से तन पे नया कपड़ा पहनाता था, त्योहारों की समझ नहीं थी फिर भी मेरे साथ मनाता था। घर में खाने के बांधे थे पर हमारी खुशियों के लिए पैसा जोड़ रहा था। उसके खुद के सपने अधूरे थे पर हमारे लिए बुन रहा था। ये बात तब की है जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। वक्त कटा, साल बढ़ा, तब भी सब अनजान था, मैं फिर भी उसकी जान था। बिस्तर को गीला करना हो या फिर रातों का रोना, बिस्तर को गीला करना हो या रातों का रोना, एक बाप था जिसका छीना मैंने उसका सोना था। सुबह सूरज उगने तक गोदों में खिलाता, झूलों में हिलाता, फिर दिन में कमाता, रात में चलाता, कभी खुद से परेशान तो कभी दुनिया का सताया था। एक बाप ही था जिसने मुझे रोते हुए हंसाया था। अल्फाजों से गूंगा था, अल्फाजों से गूंगा था मैं, फिर भी वो मेरे इशारे समझ रहा था। अल्फाजों से गूंगा था वो, फिर भी मेरे इशारे समझ रहा था। मैं इस बात से हैरान हूं आज कि कल वो मुझे किस तरह पढ़ रहा था। पापा छोड़ो यारो अभी माँ भी निकला न था, पापा छोड़ो यारो अभी माँ भी निकला न था, वो मेरी हर फरमाइश पूरी कर रहा था। मैं भी उसके लाड प्यार में अब ढलने लगा था। घर से वो कहीं निकल ना जाए उसके कदमों पे नजरें रखने लगा था। रुक जाओ, कविता बोलने दो बेटों। मैं भी उसके लाड प्यार में अब ढलने लगा था। घर से वो कहीं निकल ना जाए उसके कदमों पे नजरें रखने लगा था। और काम तो हजारों थे उसके पास, और काम तो हजारों थे उसके पास, शाम कब ढल जाए उसको रात का इंतजार था। मैं भी दरवाजे की चौखट को ताकता रहता था, मैं भी दरवाजे की चौखट को ताकता रहता था। जब होती थी दस्तक तो जोर से चिल्लाता था। देख के उसकी शक्ल में जोर से चिल्लाता था। जो भी सारे मुझे आते थे उसे करीब बुलाता था। वो भी छोड़ छाड़ सब कुछ मुझे सीने से लगाता था। कभी हवा में उछालता, कभी करतब दिखाता, मेरी मुस्कान के लिए कभी हाथी कभी घोड़ा बन जाता था। सो सकूं रात भर सुकून के साथ, रात भर एक करवट में गुजारता था, इसीलिए एक करवट में गुजारता था। वो बचपन शायद अब सो चुका था, वो बचपन शायद अब सो चुका था और मैं अब जवानी की दहलीज पे कदम रखने लगा था। उसकी कुर्बानी को अब उसका फर्ज समझने लगा था। या फिर वो बरसात में बिना छाता जाना और मुझे छाता दे जाता था। खुद त्योहारों में पुराने कपड़े पहनना और मुझे नया पहनाता था। मेरी जिद के सामने झुक जाना, वो बचपन नहीं, अभी नहीं। मैं अब जवानी की दहलीज में कदम रखने लगा था। उसकी कुर्बानी को अब उसका फर्ज समझने लगा था। या फिर वो बरसात में बिना छाता जाना, वो मुझे छाता दे जाता था। मेरी जिद के सामने झुक जाना, वो बचपन गुजर गया, वो रिश्ता था सिकुड़ गया। इसी हाँ, मेरी जिद के सामने झुक जाना, हाँ अब यहाँ से चालू है। वो बचपन गुजर गया, वो रिश्ता था सिकुड़ गया, मैं उस कुर्बानी के बोझ को उठा ना सका, इसीलिए वो मुझे शहर में दूर छोड़ आया था। नया शहर था, नए शहर की हवा मुझ पे चढ़ने लगी थी। उसकी बचपन की हर नसीहत अब मुझे बचपना लगने लगी थी। काम जो मुझे मिल गया था, पैसा जो कमाने लगा था, क्या जरूरत है बाप को इतने पैसे की, ये सोच मेरे में पलने लगी थी। मेरा बाप, वो भी मेरा बाप मेरी याद में किसी रोज तो आजा घर, ये दुआ मांगता रहता था। मैं उससे हिसाब लेने लगा था जो पूरी दुनिया का कर्जदार था।
क्या जरूरत है तुम्हें पापा इतने पैसे की, ये सवाल करने लगा था। अब घड़ी का पलड़ा फिर पलट चुका था। मैं भी किसी नन्ही सी जान के लिए सपने सजाने लगा था। अभी दोस्तों इतना ही लिखा है, जब पूरा होगा पूरा सुनाऊंगा मैं तुम्हें। और कैसा लगा आपको ये चीजें, एक छोटी सी बात के ऊपर मैंने प्रकाश डाला है। पसंद आए आपको तो जरूर सपोर्ट करना है।